जनपद सोनभद्र पुलिस द्वारा अवैध कफ सिरप सिंडिकेट के ऊपर लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसी के क्रम में आज जनपद सोनभद्र पुलिस द्वारा बनारस जनपद में स्थित 7 चल अचल संपत्तियों को ऊपर कार्रवाई की जा रही है। इसमें तहसील सदर एवं तहसील पिंडरा जनपद बनारस में स्थित अभियुक्त भोला प्रसाद एवं उनके सहयोगियों की कुल 7 संपत्तियां जिनकी कीमत 4,55,00,000 रुपए के आसपास है एवं 4 वाहन जिनकी कीमत 51,16,000 रुपए के आसपास है एवं बैंक बैलेंस जिनकी टोटल अमाउंट 70 लाख रुपए के आसपास है। आज दिनांक 31/1/26 को 68F NDPS एक्ट के तहत फ्रीज कराई जा रही है। इससे पहले जनपद सोनभद्र पुलिस द्वारा 23/1/26 को इसी तरह कार्रवाई करते हुए अभियुक्त भोला प्रसाद एवं उसके अन्य सहयोगियों की लगभग 28,50,00,000 मूल्य की चल एवं अचल संपत्ति को पहले ही जब्त करा जा चुका है। आज सोनभद्र पुलिस द्वारा जनपद बनारस में जाकर के कुछ संपत्तियों को ऊपर और कार्रवाई की जा रही है। आने वाले समय में ऐसे ही चल अचल संपत्ति जो कि NDPS एक्ट के तहत एवं 107 BNSS के एक्ट के तहत कार्रवाई में कुर्क कराई जाएंगी। ABP गंगा, खबर आपकी, जुबान आपकी।